एमबीए प्लान कर रहे हैं और कैट नहीं दिया है, ना ही कोई और एंट्रेंस एग्जाम अभी तक आपने दिया है, फिर भी आप चाहते हैं कि दिल्ली, मुंबई, पुणे, बैंगलोर के जो रेपुटेटेड बी स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, वहां पर एडमिशन आपको मिले, तो उसकी क्या प्रोसेस होगी, कैसे आप जा सकते हैं और कौन सा एग्जाम देना होगा या एग्जाम नहीं भी देना होगा, उसकी पूरी डिटेल आप यदि लेना चाहते हैं, यदि आप सीरियस हैं एमबीए करने के लिए, तो आप मुझे नीचे दिए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपको मैं बता दूं कि अभी आपके पास में बहुत सारे ऑप्शन बचे हुए हैं, कुछ एग्जाम्स भी अभी आने वाले हैं, उनके थ्रू भी आप जो है एलिजिबल हो सकते हैं कई सारे कॉलेजेस के लिए, और कई सारे ऐसे ऑप्शंस भी हैं यहाँ पर विदाउट एनी एंट्रेंस एग्जाम भी आप जा सकते हैं। तो क्या क्या ऑप्शंस आपको मिल सकते हैं, क्या क्या आपकी एलिजिबिलिटी है, क्या क्या कॉलेजेस की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि देखिए जब आप एक कॉलेज लेना चाह रहे हैं तो कॉलेज की भी कुछ रिक्वायरमेंट होगी और आपकी भी कुछ रिक्वायरमेंट्स होगी, तो आपकी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग कॉलेज की जो नीड है वो फुलफिल होनी चाहिए और कॉलेज की जो रिक्वायरमेंट्स उसके अकॉर्डिंग आप भी फिट होने चाहिए। इसमें आपका बजट, लोकेशन और बहुत सारी चीज़ें आती हैं, तो इसकी डिटेल जानकारी चाहते हैं तो मुझे नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करें।